कुदरत का करिश्मा देखिए, ये बादल फटने की वीडियो देखिए। बादल कैसे फटे और यकदम ये बारिश पानी सैलाब की सूरत अख्तियार कर गया। कुदरत की निशानियाँ देखिए, ये सैलाबज़दा इलाके। कुरान की करामत देखिए, कुरान की ताकत देखिए कि कारी साहब ने कुरान सैलाब के आगे किया, सैलाब रुक गया, सैलाब ने अपना रुख चेंज कर लिया। मज़ीद ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर।